أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم علمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم إني أسألك بكل اسم سميت لك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي يا أرحم الراحمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين ہاں جی تو ہم کہاں پہنچے تھے کون سا لیسن ہے آج لیسن نمبر تھری لیسن نمبر تھری کس کو ہاتھ لا رہے ہیں ادھر دھیان کریں قرآن پڑھ رہے ہیں لیسن نمبر تھری تو یہ ویسے مجھے مٹانا چاہیے تھا مٹا کے پوچھتا ہوں نا کہ ہم نے کل لیسن نمبر ٹو میں کیا ڈسکس کیا تھا کہ مین جو رولز ہیں اس سارے سینیریو میں وہ کون کون سے ہیں جی ایک بندہ پازیٹیو بتائے گا یعنی جو اللہ کے اللہ کی طرف سے جو مبعوث تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور دوسرا بندہ بتائے گا جو اللہ کے دشمن ہیں نیگیٹو رولز والے ان کے بارے میں فرید بھائی بتائیں گے ہمیں انہوں نے کل سے ہی نوٹ کیا تھا ہاں کہ کون سا بندہ کس سائڈ پہ ہے فرید بھائی تو بتائیں جی حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام جی ان کی والدہ ہیں تین چار حضرت ہاں یعنی وہ ہیں فرعون کے محل میں لیکن اصل میں اہل ایمان میں سے ہوئی وہ پانچ لوگ ہو گئے ٹھیک ہے جی یہ مین عبداللہ آپ بتائے گا جی جو نگیٹو سائڈ کے تھے اللہ کے خلاف نعوذ باللہ من ذالک جو لوگ کوشش کر رہے تھے سب سے پہلے تھا فرعون ترتیب سے بتائیں فرعون کے بعد کون تھا حامان تھا حامان کیا تھا اس کا مین بندہ تھا پرائم منسٹر کہہ لیں چیف منسٹر کہہ لیں تیسرے پہ کون تھا قارون تھا قارون کیا تھا ہاں چیف کانٹریکٹر تھا جو سارے یہ اس طرح کے بڑے بڑے پروجیکٹس کرتا تھا اور اس کی وجہ شہرت کیا ہے دولت اور وہ مشہور ہے جیسے اس کے خزانوں کی چابیاں بھی کئی کئی اونٹوں کے اوپر ہاں اور یہ کہاں سے تھا بنی اسرائیل میں سے تھا لیکن ملا ہوا تھا قبطیوں کے ساتھ وہ جیسے کل فرید بھائی نے کہا تھا حضرت آسیہ اہل ایمان میں سے ہوئی لیکن فرعون کی بیوی تھی لیکن جو قارون تھا وہ بنی اسرائیل میں سے تھا لیکن وہ ان کے ساتھ ملا ہوا تھا یعنی ایسے ایک کراس بنا ہوتا اچھا جی اور کوئی تھا اس سائڈ پہ ہاں یہی تھے ہاں وہ آگے جا کے پھر ہم سامری وغیرہ دیکھیں گے وہ بعد میں لیں گے اچھا جی تو حضرت آسیہ کے بارے میں ہم آج کا لیسن ہم نا ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں حضرت آسیہ علیہ الصلاۃ والسلام پر کیوں بھلا حضرت آسیہ علیہ السلام آپ کو پتہ ہے کہ ان کا مقام کیا ہے اسلام میں کیا کہاں جا رہے ہیں اچھا میں نے کہا شاید ویڈیو ایڈٹ کرنے جا رہے ہیں تو حضرت
आसिया अलैहिस्सलाम का क्या मुकाम है? मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ, मसनद अहमद की हदीस नंबर 368/2। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चार ख़वातीन तमाम जहानों की औरतों से अफजल हैं। कौन कौन? सबसे पहले हज़रत मरियम बिनते इमरान, ये कौन थी? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा मोहतरमा। दूसरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम जो कि फिरौन की बीवी थी। तीसरी हज़रत खतीजा बिनते खुवैल्द रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा थी और हम सब की अम्मी जान थी। और चौथी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा। ये चार ख़वातीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम जहानों की औरतों से अफसल है, ठीक है। हज़रत खतीजा और हज़रत फ़ातिमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खाना में से, और हज़रत मरियम और हज़रत आसिया बनी इसराइल के दौर से। और मज़े की बात क्या है कि बाज़ रवायात से हमें पता चलता है कि हज़रत मरियम उनके इस दुनिया में उनका कोई शौहर नहीं था, उनकी शादी नहीं हुई थी। और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा होंगी, ठीक। और दूसरी बात हज़रत आसिया, उनके साथ क्या मामला हुआ था कि फ़िरौन के ज़ुल्म सितम की वजह से उन्होंने फ़िरौन से अल्लाह की पनाह मांगी थी और अल्लाह ताला ने निजात अता फरमाई थी। उनका शोहर काफिर था और वो ज़ुल्म सितम करने वाला था, अहलुल्लाह में से नहीं था, लेकिन वो जहन्नमी होगा। और हज़रत आसिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जन्नती में जन्नतियों में से हैं, लिहाजा और अफजल तरीन ख़वातीन में से हैं। हज़रत आसिया क्या होंगी? जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा होंगी, ठीक है दोनों। ये रवायात में तफसीर में लिखा हुआ है, इसका प्रॉपर रेफरेंस मुझे नहीं मिल सका, तफसीर इब्ने कसीर में भी लिखा हुआ है। इसको आप बल्कि हुरम कीजिएगा ना, इसका रेफरेंस अगर निकला तो कल फिर हम मेंशन कर देंगे, ठीक है। तो यानी कि तमाम इंसानों में से, तमाम ख्वातीन में से अफजल तरीन औरतों में से हैं कौन है? हज़रत आसिया। तमाम इंसानों में जितनी भी ख्वातीन हुई या होंगी उन सब में अफजल तरीन ख्वातीन में से हज़रत आसिया भी है। इस वक्त दुनिया में कितने इंसान हैं? 7 या 8 अरब, ठीक है। 8 अरब अभी हैं, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक खरबों में इंसान हुए होंगे। और अक्सर जैसे आजकल आबादी औरतों की ज़्यादा है, तो उन तमाम ख्वातीन में, अरबों खरबों ख्वातीन में, हज़रत आसिया टॉप लिस्ट में है, टॉप की चार ख्वातीन में से हैं, ठीक है जी। समझ आ रही बात? तो बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 3769 है, 3769, के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्दों में तो कई मर्द जो हैं वो कामिल हुए हैं, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ख़ता से पाक थे, इसी तरह और अम्बिया और रसूल भी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्दों में तो कई कामिल हुए हैं, लेकिन औरतों में सिर्फ फ़िरौन की बीवी आसिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम और मरियम बिनते इमरान कामिल हुई। औरतों में सिर्फ दो ख़वातीन, हज़रत हवा से भी गलती हुई थी, लेकिन हज़रत आसिया और हज़रत मरियम बिनते इमरान यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये कामिल हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कामिल का वर्ड इस्तेमाल किया है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा को दूसरी औरतों से इस तरह फजीलत हासिल है जैसे
ये वो जुमे में भी पढ़ते हैं इस मस्जिद में, जैसे सरीद को बाकी खानों पर फजीलत हासिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरीद बहुत पसंद था। सरीद जो सुनने में आया है वो कुछ गोश्त और रोटी को पका के कुछ इस तरह से कुछ, हाँ उस तरह का कोई अरबों का खाना होता होगा। ये हम तक बात पहुंची है, ये अरब ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि सरीद क्या खाना होता है। लेकिन वैसे अगर आप कभी वो जो गोश्त का शोरबा होता है उसमें रोटी भिगो के उसको वैसे पकाएं ना थोड़ा सा, तो वो वैसे बहुत लजीज होती है। तो अरब को बनाते होंगे किसी तरीके से, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी बनाया जाता होगा। हाँ, अब ये है कि सादा ही होता होगा क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सादे खानों का रिवाज था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद भी सादा चीज़ें ज़्यादा थी। तो जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरीद पसंद था ना तमाम खानों में से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथ में बता दिया उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को भी बाकी ख्वातीन के ऊपर ऐसे ही फजीलत हासिल है जैसे सरीद को बाकी खानों के ऊपर। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरीद बहुत ज़्यादा पसंद था तमाम खानों से ज़्यादा, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत आयशा से भी बहुत मोहब्बत थी। वो मशहूर रवायतें आप सब ने सुनी होगी कि पूछने वाले ने पूछा कि या रसूलल्लाह आपको सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा से। तो अरब में जैसे हमारे यहाँ भी जो कंज़र्वेटिव फैमिलीज़ हैं उनके यहाँ ये इतना रिवाज नहीं है कि औरतों के नाम लिए जाएँ, मुनासिब भी है। तो अरबों में तो ये बहुत ही ज़्यादा मायूब समझा जाता था। तो नाम तो अलग बात है, मोहब्बत का इजहार करना, औरत से मोहब्बत की जाए, ये बड़ा ही वो ना डिसग्रेस समझते थे कि ये क्या बात है। तो लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कहा कि आयशा से, तो उन्होंने वो थोड़ा सा उनको अजीब लगा होगा या जो भी, तो उन्होंने पूछा कि मेरा मतलब था कि मर्दों में किससे ज़्यादा मोहब्बत है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि अबू बकर से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा के बाप से। तो बहरहाल तो यानी कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मोहब्बत थी। और हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ताल्लुक़ था उसके अंदर इंतहाई मोहब्बत भी थी और शफ़क़त भी थी। हज़रत आयशा का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एज डिफरेंस भी काफ़ी ज़्यादा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ बहुत ज़्यादा शफ़क़त भी फरमाते थे, उनका ख्याल भी रखते थे, घर के कामों में भी उनका हाथ बटाते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ खेलते भी थे। हमें मिलता है रवायात में कि कभी सफ़र पे जाते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ कहते थे आयशा आओ दौड़ लगाएं कौन जीतेगा, तो उनके साथ ऐसा भी मामला था। और खेलने से मुझे एक और रवायत याद आई कि किसी सफ़र से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे थे, गालिबन तशरीफ़ ला रहे थे या जा रहे थे, गालिबन वापसी का था, तो एक सहाबी गुज़रे पास से तो थोड़ा सा तेज़ हुए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे दरिया फरमाया कि इतनी जल्दी है, मतलब दरिया फरमाया कि, तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह मैंने निकाह किया है, शादी की है, तो मैं ज़रा थोड़ा सा उजलत में जा रहा हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि कंवारी से की है या उसके लिए क्या उर्दू में वर्ड होता है, बेवा तलाक याफ्ता, वो मल्टीपल वर्ड्स आ जाते हैं, कंवारी से किया या दूसरी उसके अलावा जितनी ख्वातीन होती हैं उनको आप कह लें, तो उन्होंने यही बताया कि कंवारी से नहीं की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कंवारी से करते वो तुम्हारे साथ खेलती, तुम उसके साथ खेलते। तो यानी कि जो रिलेटिवली यानी एज में थोड़ी कम भी हो और कंवारी भी हो उसके साथ, जैसे इस दोनों रवायात से हमें पता चलता है मोहब्बत का मामला थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और हाँ, और जो मियाँ बीवी का मामला है उनका मामला अच्छे दोस्तों की तरह होना चाहिए, ठीक है, लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि वो बिल्कुल ही आप सर पे चढ़ा लें जैसे आजकल चलता है कि बीवी को खुश करने में लग जाएँ। असल काम ये है कि बीवी को, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए पैदा फरमाया था ताकि वो उनको सुकून पहुँचाएँ। असल बात यह है कि औरत को इसलिए बनाया गया है कि वो मर्द को सुकून पहुँचाए, उसको की आँखों की ठंडक बने। मर्द का मामला यह है कि वो हुस्न सलूक करे, शफकत भी करे और यानी लेकिन थोड़ा सा डिसिप्लिन भी रखे, इतना भी नहीं कि जैसे होता है ना कि वो औरत को खुश करने में इस चक्कर में लग जाते हैं कि नऊज़ुबिल्लाह, फिर आजकल जैसे हमारी पोइट्री में भी चलता है
कि वो औरत की मोहब्बत को, वो नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक वो वर्ड भी मुझसे नहीं यूज़ किया जा रहा, वो सनम ही कह देते हैं। सनम क्या होता है? बुत, और बुत को पूजा जाता है। तो ये जो दुनियावी मजाजी महबूब है उसको इतनी मोहब्बत करने लग जाते हैं नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक कि उसको पूजने ही लग जाते हैं, बस जो तुम कहो वही है। और आप तो हिंदुस्तान के जो गाने हैं और हमारे भी गानों में और शायरी में इस तरह की चीज़ें आ गई हैं कि नऊज़ु बिल्लाह उसी को पूजना और उसी को सब कुछ नऊज़ु बिल्लाह कहना शुरू कर देते हैं। तो ये बिल्कुल गलत है और ये बिल्कुल शिर्क की इकसाम है। अल्लाह ताला हमें इससे महफूज फरमाए। मोहब्बत का मामला होना चाहिए, मर्द की तरफ से शफकत का मामला होना चाहिए, बेस्ट फ्रेंड्स का मामला भी होना चाहिए कि एक दूसरे के साथ खेलें भी, चीज़ें भी डिस्कस करें, एक दूसरे को प्यार भी दें। लेकिन डिसिप्लिन ख़राब नहीं होना चाहिए। ये नहीं कि उसको इतना सर, जैसे वो हमारे लिए समझ में आने वाला वर्ड है कि सर पे नहीं चला। जैसे औलाद होती है उससे भी बहुत मोहब्बत होती है, उसके साथ शफकत भी होती है, उसकी आप बात भी मानते हैं, ज़िद भी मानते हैं, लेकिन एक थोड़ा सा एक लिमिट भी होती है। इसी तरह ये महबूब के साथ भी होना चाहिए, बीवी के साथ भी। लेकिन बीवी के साथ उल्टा मामला है, उसने शोहर की हर बात माननी है और वो अपने घर से भी कदम बाहर नहीं रख सकती शोहर की इजाज़त के बगैर। और जब वो शोहर के घर आ गई तो अब माँ बाप से ज़्यादा शोहर का उसके ऊपर हक है। तो लेकिन अल्लाह ताला मखलूक फ़ी मासियत अल-खालिक, हाँ शोहर अगर कोई ऐसी बात कहे कि जो अल्लाह ताला ने क्लियर उसका हुक्म दिया हुआ है, अल्लाह ताला की नफरमानी का हुक्म दे, तो फिर शोहर ने वो बात, वो बीवी ने फिर शोहर की वो बात नहीं मानी। ठीक है जी, समझ में आ गई बात। अच्छा, हज़रत आसिया के साथ ये जो अल्लाह ताला ने इनको मुकाम अता फरमाया है कि दुनिया की अफजल तरीन ख्वातीन में से उनको कर दिया है, ये क्यों करता है अल्लाह ताला? कल भी हमने आयत पढ़ी थी कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को इमाम बना दिया था और वारिस बना दिया था ज़मीन का। क्यों? बिमा सबरू, इसलिए कि अल्लाह ताला ने जब भी उन्हें जो भी तकलीफ़ भेजी, आजमाइश भेजी, उन्हें सब्र करना ही पड़ा। और वो जो सब्र वाला मामला था ना, उसके बाद अल्लाह ताला ने उनके साथ खैर का मामला फरमाया, उन्हें ज़मीन का इमाम और ज़मीन का मशरिक व मगरिब का वारिस बना दिया। ठीक है जी, तो हज़रत आसिया के साथ भी ऐसा ही मामला था कि अल्लाह ताला की तरफ से जो आजमाइश या तकलीफ़ उनके ऊपर आई, वला नब्लुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफी, खौफ भी उन्होंने देखा। इसके बारे में हमें ज़्यादा अथेंटिक रवायात तो नहीं मिलती कि हज़रत आसिया के साथ क्या मामलात पेश आए थे, लेकिन बहरहाल तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर ईमान ले आई थी, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को ललकारा था और अल्लाह के हुक्म से उसको तौहीद की तरफ दावत दी थी। तो फिरौन ने तो खुदाई का दावा किया हुआ था, वो तो ख़ुद को खुदा कहता था, लेकिन हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आई थी। जब ईमान ले आई तो फिरौन ने उनके ऊपर ज़ुल्म व सितम करना शुरू कर दिया। तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक उनको जो मिस्र है वो सहराई इलाका है, तो वहाँ धूप में खड़ा कर दिया जाता था उनको और तपती गर्मी में उनको तकलीफ़ पहुँचाई जाती थी। कुछ रवायात के मुताबिक उनको जेल में बंद कर दिया गया, कुछ के मुताबिक उनके ऊपर सांप छोड़ दिए गए, कुछ ये भी कहते हैं कि तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक, ये ज़रूरी नहीं है ये सारी चीज़ें अथेंटिक हो, लेकिन समझने के लिए ज़रूर समझने के लिए काफ़ी हैं कि हज़रत आसिया की औलाद भी थी और उनके सामने उनके बच्चों को कत्ल किया गया। बहरहाल कहने और मेखें ठोकी गई उनके जिस्म में, बहुत, चाहे ये रवायात अथेंटिक हों या ना हों, ये बात ज़रूर समझ में आती है कि ये फिरौन था जिसने खुदाई का दावा किया था। और हरकतें इसकी तो कुरान में पता है ना हमें, युज़बिहून अबनाकुम व यस्तहयी निसाकुम, कि वो तुम्हारे बेटों को ज़बह कर देता था और तुम्हारी औरतों को, बेटियों को ज़िंदा रखता था। वो जुल्म तो उसका एस्टेब्लिश्ड है ना, वो तो एग्रीड अपॉन है। इस कदर वो ज़ालिम था, उसके अंदर नरमी और दिल नाम की कोई चीज़ नहीं थी, वो सख्ती ही सख्ती थी उसके अंदर। तो जब उसकी बीवी ने ये बात की, अल्लाह की तौहीद का इकरार किया,
और उसको खुदा मानने से इनकार कर दिया, उसकी बात मानने से इनकार कर दिया, तो समझ में आती है बात कि उसने कोई हल्का मामला नहीं किया होगा, बहुत ही ज़्यादा जुल्म व सितम किया होगा।